बेबी। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मिलिए हमारी नई बोर्डिंग गेस्ट से। इनका नाम है शैडो। शैडो। शैडो टॉम के साथ हैं। शैडो बहुत प्यारी बेबी है, बहुत प्यारी बेबी है, सोना बेबी है। अभी अभी इसकी स्पेइंग सर्जरी हुई है और ये स्पेइंग सर्जरी के बाद हमारे पास आई हैं स्टिचेस खुलने के बाद। सोनू, सोनू, जानू बेबी। Uy.